I got supplies. I got supplies. Enemies ahead! Enemies ahead!
Guys, get in the car. Get in the car. Guys, get in the car. Guys, let's go. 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 बोल चल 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 Go. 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 चल भाई चल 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 गो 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 पत्थर में लेना. पत्थर पे ले लो. इधर ले लो. इधर ले लो. इधर ले लो. Enemies ऊपर से ahead. पड़ रहा है. इधर से पड़ रहा है. निकलो इधर से. पीछे आ जाओ. पीछे आ जाओ. भाई पीछे आ जाओ. गाड़ी लेके आना. गाड़ी लेके आना. गाड़ी लेके आना. हम सही होंगे यार. गाड़ी के पीछे गाड़ी के पीछे गाड़ी के पीछे बस भी गाड़ी के पीछे Enemies ahead. ये इधर एक नॉक है. गाड़ी में बैठ सीट अंदर कार रो गाइस आ जाओ. गाइस आ जाओ. Need help, guys. Need help. Need help, guys. Need help. Guys, need help. अरे भाई आ जाओ. राइट पे बंदा है. ठीक है. लेटा हुआ है. इस पे बंदा है. मार दो उसको. ऊपर गाड़ी के पास एक है. क्या यार. लेटा है बंदा. ठीक है. और एक है. और एक है. इजी बॉयज इजी. सबसे कोई चला रहा था. गाड़ी में कोई नहीं. कोई नहीं. कोई नहीं है. नंबर 2 कम. नंबर 2 कम. मेरे साथ आ जाओ. नंबर 2 चलो. सामने चलो. सामने चलो. आ जाओ. आ जाओ. सामने आ जाओ. देख के. इस पत्थर पे हो सकता है. क्या रे. गाड़ी के सामने थोड़ा सा यार मुझे 6x दे दो ना भाई. को नंबर कोई मुझे स्कोप दे सकता है क्या भाई. ले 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 थैंक्स भाई. थैंक्स. आराम से वे मुझे नो किसी को ओम था ना इधर. किसी पे कोई लिया क्या. भाई ओम यहाँ पे बाय बाय मुझे कोई 556 दे यार. ये तो
भाई भाई जोन जोन आ रहा है भाई, चलो इधर से चलो। चलो चलो। चलो जोन पे चलो भाई। गाड़ी है गाड़ी है गाड़ी है, दैट्स नाइस। आ जाओ आ जाओ, सब गाड़ी पे आ जाओ भाई, सब गाड़ी पे आ जाओ। यार मुझे एमो लेना था यार। यार थोड़ा भी बुलेट नहीं है यार। चलो अरे नंबर 4 नंबर 2 कम आ जाओ भाई। आ रहा हूँ यार, आ रहा बहुत हूँ। करेगा भाई। चल। राइट से, राइट पे चलो, राइट पे चलो। अबे यार जोन 20 पार करना पड़ेगा। अगर फाइट लेना है तो रुक जाओ, और अगर निकलना है तो निकल लो, जो करना है कर लो भाई। भाई ध्यान से, यहाँ पे ध्यान से, ठीक है कि कोई रुका हुआ होगा। हाँ हाँ देखना मैं। कि मुझे पसंद नहीं है भोसड़ी वालों को, थोड़ी मैं देर के तुम्हें रहते अगर जमा। फॉर्म ले लो कोई। फॉर्म ले लो भाई, कोई नहीं लेना है क्या? तो मैं एमो लेता हूँ। किसने 8x किसने I उठाया? got ओ थैंक्स, supplies. मैं ले रहा हूँ 8x। भाई तुम लोग का बस क्या ये क्या क्या बोलता है उसे? कोई मुझे 5-6 दे सकता है क्या, थोड़ा बहुत 5-6? गाइस हम लोगों को उस पार जाना पड़ेगा, कैसे जाए? आजा आजा इधर, इधर इधर ले, इधर ले, ये ले 5 ज्यादा नहीं है, हाँ दे रहा हूँ, ठीक है मेरे पास भी बहुत कम 50 है। दे दो, 50 50। 43 दे। बहुत है भाई, बहुत है। I got 83 बच उठा supplies. जाएगा। लो 6। नहीं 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 चाहिए मेरा, हो गया, आप ले लो, आप ले लो। बाय द वे हम लोग भाई को उस किधर पार है? जाना पड़ेगा, ठीक है? एक्सटेंडेड ग्रिप है क्या, ये है क्या अरे किसी के पास? क्या बोलता है मैगजीन? उस पर चलो भाई, उस पर चलो, जोन उस पर ही बनेगा। जल्दी आ जाओ, बोट पे आ जाओ। यार बहुत दिक्कत है, इस साइड से नहीं जाना चाहिए था। जो भी चलाएगा यहाँ पर, अबे भाई फायर मत करो भाई, फायर मत करो। नंबर 4 डोंट फायर, नंबर 4 काम, डोंट फायर। लोकेशन मत दो, हमें उस पर जाना पड़ेगा ना। गाड़ी में एक साथ बैठेंगे, हाँ कोई मत चलाना, एक साथ बैठेंगे सारे। येलो मार्क पे लेना। अब यार कोई निशाना मत बना दे। जल्दी आ जल्दी। होगा, हो जाएगा, हो जाएगा। चलो सामने ले लो, सामने ले लो, हो जाएगा। बोर्ड नीचे ही रखो, नीचे ही रखो बोर्ड, हाँ। अबे यार बहुत बहुत सारा बंदा है। जोन इस साइड बनेगा, येलो मार्क पर। हाँ एक्सटेंडेड मैगजीन तो बताना, ठीक है? I got supplies. क्या भाई? एक्सटेंडेड मैगजीन मैग मैग नहीं है भाई, नहीं है, उधर था ना ये तो तो बताना मुझे। मतलब।
वो घर को कैंप करो क्योंकि घर पे बंदे आएंगे उधर। I got supplies. आठ बंदे बचे हैं भाई। बड़ा जोन नहीं, दो टीम है ठीक है, एक को नॉक किया है मैंने देखा अभी, मतलब और दो टीम है। हम लोगों को जाना पड़ेगा, ये घर कैंप कर लो। आई थिंक वो ब्रिज के साइड है, किसी की भी फायरिंग का साउंड नहीं आ रहा है। नंबर 3 आप जाओ, 2 नंबर भी जाओ, मैं पीछे से देखता हूँ फिर मैं जाऊंगा। नंबर 4 भाई आप भी चलो। ओके हाई ग्राउंड लेना है क्या भाई? हाई ग्राउंड से अच्छा होता अगर। जल्दी आ जल्दी आ। प्लेयर कौन मंगाना है भाई अभी? लास्ट में अबे कौन यार मंगाता है? लास्ट में मंगा रहा है। यार पहले मंगाना चाहिए था ना। चलो कोई नहीं, एक आइडिया यानी तो मैंने अच्छा स्पॉट है। देख लिया, यानी मैंने स्पॉट देख लिया यही कि हम कहाँ पर है। बहुत बुरा वैसे। नंबर 2 आप उस साइड ही रहो, और नंबर 3 रॉकी हंसम भाई आप इस साइड Enemies रहो, इस साइड ahead. इस साइड इस साइड इस साइड, आप इस साइड जाओ। Enemies ahead. और नंबर 2 आप उस साइड, आप लेफ्ट देखना, मैं ऊपर देखूंगा। ये रीच ले Enemies सकते हो आप ahead. लोग। नंबर 2 ये रीच ले सकते हो आप लोग। नंबर 2 ভাই বাঙালি তো आया এত आया কষ্ট आया করে आया হিন্দি কেন हेलीकॉप्टर आया ब्रो বলছিস? हेलीकॉप्टर आया। বল না। কোথায় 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 কোথায়? আরে সেটা তো বলতে হবে না। হ্যাঁ, এতক্ষণ ধরে হিন্দি বলে যাচ্ছিস। 85 लोग लोगों का स्पोर्ट और ठीक लोगों का स्पोर्ट दिखा है। ठीक है ठीक है। ओके आई सी देम। की तरफ नामा है अभी। ओके आने दो उसे हेलीकॉप्टर लेके। Enemies आने दो ahead. पहले मत मारो यार। हेलीकॉप्टर लेके आने दो ना, फिर लॉक करके मारो। नहीं आ रहा है नहीं आ रहा है भाई क्योंकि दोनों आदमी लो का प्लेयर नहीं दिया अभी तक। इधर आम है, अच्छा दे। लेना है किसी को ले लो। धोनी का भी बनेगा। नहीं अभी यार हमारे पास गाड़ी नहीं है। বাংলায় কি কথা বলছিল রকি ভাই? আমি নাম্বার 3 রকি হ্যান্ডসাম নাইস নেম। বেসিক্যালি আমার নাম রাহুল, একবার মানে নেম কার্ড পে চেঞ্জ করেছিলাম, তারপর ওটা গুবলেট হয়ে গেছে, আর চেঞ্জ করতে পারছি না। এখনো পাওয়া যায় তো? আচ্ছা নেম কার্ড আমরা পাওয়াটা রানী একটু দুপুরে যাবো। চাপ। হ্যাঁ হ্যাঁ না এই নতুন আপডেটটাতে দিচ্ছে কিন্তু, হ্যাঁ একটা করে নেম কার্ড পেয়েছি। ওকে। এই যে নতুন আপডেটটার পরে যে একটা কি সব দেয় না, Fine, ওয়েলকাম ব্যাক রিওয়ার্ড না, হ্যাঁ ওয়েলকাম ব্যাক রিওয়ার্ড ফিওয়ার্ড দেখতে হবে, আমি পাইনি এখন। একটু ব্যাক একটু চেক করো, পেয়ে যাবে ব্যাকে। করতে এনিমি থাকতে পারে। ওকে চরম ল্যাগ হলো। फाउंड एनिमी है 65। 65 ওকে ওকে।
সামনের পাহাড়ে আছে, সামনের পাহাড়ে Enemies আছে ওম। ahead. গ্রাফিক্স ম্যান। আর কোথায় আছে? সামনের পাহাড়ে আছে, সামনের পাহাড়ে। Good shot. সামনে পড়ে একটা নক, সামনে পড়ে একটা নক। আমার সামনে একটা আছে অন 65। স্যার সব রিজে লাগছে। কি রে ভাই? ভাই লাস্ট একটা, লাস্ট একটা। কিল কিল ডান। জিজি বয়েজ, জিজি। এইট ফোর এইট ডাবল সিক্স 041 আজি আহিলে কেতিয়া যাব? কেতিয়া কালি যাব?